एस इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका फिर से एक बार स्वागत है फ्रेंड्स। तो बहुत दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ, तो आप सबसे मैं माफी चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, आज के वीडियो में मेरे पास एक होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। एक एम्पलीफायर भी कर सकते हैं आप इसको। तो मेरे पास ये रिपेयर होने के लिए आया है। तो इसका मेन प्रॉब्लम क्या है मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको हम डायरेक्ट एसी लाइन में देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा एसी लाइन का जो कॉर्ड है और इसको हम डायरेक्ट एसी लाइन में दे देंगे। देखिए फ्रेंड्स, डायरेक्ट एसी लाइन में हमने दे दिया है। आप इसको हम ऑन करते हैं। तो देखिए हम ऑन कर चुके हैं और इसके अंदर एफएम मोड है अभी फिलहाल। तो इसका साउंड देख सकते हैं, साउंड भी फिलहाल ठीक है। बट हम जब इसका मोड चेंज करेंगे, ये देखिए तो देख सकते हैं इसके अंदर से कुछ चर मतलब सर करके एक आवाज आ रहा है। देख सकते हैं जो हमारा साउंड नॉइज है, देख सकते हैं एक प्रॉब्लम क्या हो रहा है। अभी फिलहाल AUX मोड पे है, मतलब जो हमारा ऑडियो जैक का है इधर इस मोड पे है। तो फिलहाल अभी इसमें देख सकते हैं ये प्रॉब्लम हो रहा है। इसके अंदर FM मोड भी चल रहा है इस तरह का। तो देखिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स देखिए कभी कभी ये साउंड कर रहा है। ब्लूटूथ मोड, तो देख सकते हैं ब्लूटूथ मोड हमने चेंज कर दिया है, फिर भी ये आवाज कर रहा है और हमिंग की प्रॉब्लम भी है इसके अंदर। FM मोड, तो देख सकते हैं चर करके आवाज आ रहा है। तो इसका क्यों इस तरीके का जो प्रॉब्लम है, इसको कैसे रिपेयर करते हैं और इसको इजीली आप कैसे रिपेयर कर सकते हैं, फुल डिटेल्स में आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स, आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को ध्यान से फुल देखना, क्योंकि तभी आप सीख पाएंगे कुछ भी। तो फ्रेंड्स, आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को ध्यान से फुल देखना, इससे कुछ भी सीख सकेंगे। मेरे चैनल पे नया तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, क्योंकि इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट मैं आपके लिए बनाता हूँ और बनाता रहूंगा। तो फ्रेंड्स, चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले हमें इसको खोलना पड़ेगा। तो खोलने के लिए हम इस जो दो स्क्रू है इसके अंदर, इस दोनों स्क्रू को हम खोल लेंगे। धीरे धीरे करके खोल लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये रहा हमारा सर्किट बोर्ड और ये लूज है, कुछ लूज टाइप है। तो इसके अंदर ज्यादा कुछ भी नहीं है। तो फ्रेंड्स, हम क्या करेंगे, इसको पीछे से भी खुल जाता है, तो पीछे से ही हम खोलेंगे, क्योंकि पीछे से खोलेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। तो इसको हम खोल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, हमने स्क्रू को खोल लिया है। अब फिलहाल इस कवर को भी खोल लेंगे हम, और खोलने के बाद इस वायर को भी ढील कर देंगे। ढील करने के बाद इस कवर को पूरा खोल देंगे हम। इस कवर को पूरा खोल देते हैं। तो खुल चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर क्या चीज है मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। इसके अंदर एक 4 ओम का 6 वाट का एक स्पीकर लगा हुआ है और एक 12 वोल्ट का ट्रांसफॉर्मर लगा हुआ है और एक एम्पलीफायर बोर्ड लगा हुआ है और कुछ मॉड्यूल और स्विच लगा हुआ है। तो हम फिलहाल आप चेक करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करके रिपेयर करेंगे कैसे, फुल डिटेल्स में आपको बताएंगे। वीडियो को ध्यान से देखना, वीडियो को कट करके मत देखना, तब आपको समझ में नहीं आएगा किधर से क्या हुआ। तो हम फिलहाल फिजिकली हम देखेंगे इसके अंदर से कुछ भी फूक तो नहीं गया, कुछ टूट तो नहीं गया है। तो हम फिलहाल देखते हैं। तो हमें फिलहाल क्या देखने को मिला है मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। थोड़ा रुकिए फ्रेंड्स। तो इसके अंदर से कुछ वॉशर टाइप पर ये देख सकते हैं, कुछ वॉशर भी निकल गया है और इसके अंदर हमें देखने को मिला है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगी थोड़ा सा। इसके अंदर जो हमारा पोटेंशियोमीटर है वो पूरा टूट चुका है। इसके अंदर मैं आपको एक बार दिखाने की कोशिश करूंगी। फ्रेंड्स देखिए, इसका जो पोटेंशियोमीटर है ये देख सकते हैं, ये साइड में जो पोटेंशियोमीटर है पूरा टूट चुका है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगी। तो देख सकते हैं ये पूरा टूट चुका है। तो इसके लिए हो सकता है ये मेन प्रॉब्लम हो रहा है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको दिखा दिया ये पोटेंशियोमीटर पूरा टूट चुका है। तो पोटेंशियोमीटर का जो हमारा जो मैंने आपको दिखा दिया है, इस पोटेंशियोमीटर का जो पोटेंशियोमीटर है वो टूट चुका है। तो इसका जो नट है उसको खोल देंगे हम। तो खोलते हैं हम। तो नाट को मैंने खोल दिया है और पोटेंशियोमीटर को बाहर लेके आएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर कुछ वॉशर लगा हुआ है
और ये पूरा टूट चुका है अंदर से ही। ये देखिए पूरा टूट चुका है। मैं आपको थोड़ा जूम करके जरूर दिखाना चाहता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसका जो पोटेंशियोमीटर है, तो रुक जाइए फ्रेंड्स। तो देखिए इसका जो पोटेंशियोमीटर है पूरा टूट चुका है, ये देख सकते हैं हिल रहा है। तो इसके लिए हो सकता है मेन प्रॉब्लम। तो हम क्या करेंगे, इसका जो वैल्यू है मैं पहले दिखा देता हूँ। तो इसका जो वैल्यू है 10K का एक पोटेंशियोमीटर है, एक 10K का। तो इसको हम चेंज करेंगे। मेरे पास है का नहीं, मैं देख लेता हूँ फिर आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मेरे पास पुराना एक था 10K का, बट ये पुराना है और एक ये डबल चैनल का है, ये सिंगल चैनल का नहीं है। बट पुराना जो था सिंगल चैनल का था, ये डबल चैनल का है, आप देख सकते हैं। ये देखिए और इसमें लिखा हुआ है अभी 10K। तो इसको हम लगाएंगे, इसके अंदर काम करेगा, वैसा ही काम करेगा जो इसके अंदर भी करते हैं। तो इसका जो कनेक्शन है हम कर लेते हैं झटपट करके, क्योंकि इसका कनेक्शन आप देख सकते हैं इस तरीके के कनेक्शन होगा। तो हम कर लेते फिर आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स हमने इसको चेंज कर लिया है, ये देख सकते हैं। ये पुराना वाला था और नया वाला ये रहा। इसको हमने इस तरीके से लगा दिया है और इसको फिलहाल ये आप इसी तरीके से रहने देते हैं। और एक बार आप इसको हम इसको चेक कर लेते हैं क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं फिर से। तो हम इसको इसी लाइन में देते हैं। तो फिर इसको हमें इसी लाइन में दे दिया है और देखते हैं अभी फिलहाल है। तो इसके अंदर से वही जो प्रॉब्लम हो रहा है इसके अंदर। तो हम एक बार देखेंगे क्यों हो रहा है। Bluetooth mode. तो फ्रेंड्स वही प्रॉब्लम हो रहा है। तो इसको हमने लगा दिया है पोटेंशियोमीटर को और अभी फिलहाल इसका जो मेन वोल्टेज है उसको भी चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर से हम इसको चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स हमने मल्टीमीटर लेके आया है। तो अभी फिलहाल इसको DC 20 वोल्ट पे हम सेट करेंगे। DC 20 वोल्ट पे सेट करेंगे और सेट करने के बाद हम इसका जो मेन वोल्टेज है उसको भी चेक करेंगे सबसे पहले। तो आपको शायद मल्टीमीटर दिख रहा होगा, दिख रहा होगा आपको। तो अब हम इसको ऑन कर रहे हैं। तो स्विच को हम ऑन कर देते हैं। तो हमने सबसे पहले स्विच को ऑन कर दिया है और इसके बाद हम इसका जो मेन वोल्टेज है उसको चेक करेंगे। तो हमारा इधर से डीसी आउटपुट हो रहा है, तो हम चेक करेंगे इधर से ही। तो हम इधर से हम चेक करेंगे। इधर से भी आप कर सकते हैं। इधर से हम चेक कर रहा हूं। तो इसका जो मेन वोल्टेज आउटपुट हो रहा है देख सकते हैं 7 पॉइंट कुछ वोल्टेज आउटपुट हो रहा है। तो इतना वोल्टेज के अंदर से ये नहीं चलेगा प्रॉपरली। तो हम तो इस बोर्ड को हम खोल लेते हैं। इस बोर्ड को से मतलब इसको जो वोल्टेज आ रहा है, कितना वोल्टेज आ रहा है इसके बोर्ड के अंदर, हम उसको चेक करेंगे सबसे पहले। तो हम इसको इसी लाइन में दे देंगे डायरेक्ट। इसका जो जैक है छोटा है, इसके लिए इस बोर्ड के अंदर घुसने में ज्यादा वक्त लग रहा है। और फिलहाल अब हम इसका जो वोल्टेज है उसको चेक करेंगे DC 20 वोल्ट पे रख के। तो हम कैपेसिटर के अंदर से ही हम चेक कर सकते हैं कितना वोल्टेज आ रहा है। तो इसका वोल्टेज आ रहा है 19 पॉइंट कुछ वोल्टेज आ रहा है 4.2 आसपास। तो वोल्टेज तो सही आ रहा है इतना। हमारा जो इसमें मेन प्रॉब्लम है क्योंकि हमारा जो पोटेंशियोमीटर चेंज किया था वो तो खराब हो चुका था, टूट चुका था। तो उसको हमने चेंज कर दिया है फ्री में।
तो और इसका जो साउंड वाला जो प्रॉब्लम था, वो कभी कभी क्या होता है, हमारा जो हमारा MP3 मॉड्यूलर है, मतलब ब्लूटूथ जो पैनल है इसके अंदर, उसके अंदर कुछ खराबी आ जाता है। तो उस वजह से हमारा जो स्पीकर है उसके अंदर से कुछ सरसरा का आवाज भी होता है। तो फिर इसको हम क्या करेंगे, हम चेंज करेंगे। बट चेंज करने से पहले हम इसको एक बार चेक करूंगा, क्योंकि इस वजह से मैं इसको एक बार चेक करके देखूंगा क्योंकि काम कर रहा है क्या नहीं। तो मेरे पास एक ये ब्लूटूथ पैनल है, तो ये देखिए मेरे पास एक ब्लूटूथ पैनल है उसी तरीके का। तो इसका कनेक्शन कर लेते हैं झटपट करके हम। तो फ्रेंड्स हमने इसका कनेक्शन कर दिया है, तो अब इसको ऑन करते हैं। तो ऑन कर, ऑन हो चुका है। AUX mode. तो देख सकते हैं उस तरीके का जो फ्रेंड्स देखिए उस तरीके का कुछ आवाज नहीं आ रहा, बट इसके अंदर से कुछ हमिंग की जैसा नॉइज आ रहा है, कुछ नॉइज, क्योंकि इसके अंदर हमें जो ग्राउंड है वो हम कनेक्शन नहीं किया। ग्राउंड जब हम कनेक्शन करेंगे इसके अंदर, देखिए फ्रेंड्स तो इसके अंदर हमें एक बार दिखा देता हूँ आपको। तो देखिए इसके अंदर से हम जब भी इसको हमारा ग्राउंड का जो लाइन कनेक्शन कर रहे हैं तो पूरा साउंड बंद हो जा रहा है। तो देखिए, तो फिलहाल इसके अंदर से हमें काम करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा जो LED मतलब जो ब्लूटूथ पैनल है वो ही खराब है। तो इसको हम चेंज करेंगे। तो सबसे पहले इसको खोल के हम चेंज कर लेते हैं, फिर इसके जो साउंड क्वालिटी उसको भी चेक करेंगे, इसका जो मेन प्रॉब्लम था उसको भी आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स हम सबसे पहले इसको चेंज कर लेते हैं। सबसे पहले तो इसको हम ऑन कर रहे, तो ऑन कर रहे, तो देखिए Bluetooth mode. तो देखिए कुछ साउंड नहीं है और फेयर भी हो चुका है, मतलब ब्लूटूथ कनेक्शन हो चुका है। आप सॉन्ग को प्ले करते हैं। FM mode. AX mode. Bluetooth mode. तो देखिए फ्रेंड्स इसके अंदर से कुछ भी साउंड नहीं आ रहा, पहले की तरह मैं आपको चेक करके दिखा दिया हूँ। तो इजीली इसको रिपेयर कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। तो फ्रेंड्स देखिए इसके अंदर से कुछ भी साउंड नहीं आ रहा, मैं आपको पहले भी चेक करके दिखाया हूँ और अभी रिपेयर करके चेक करके दिखाया हूँ। तो इजीली आप इसको रिपेयर कर सकते हैं घर बैठ के। इस तरीके का जो मेन प्रॉब्लम हो सकता है, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को ध्यान से फुल देखने, इससे आप कुछ भी सीख सकेंगे। और लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, क्योंकि इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट मैं आपके लिए बनाता हूँ और बनाता रहूंगा। तो वीडियो को फुल देखने के लिए धन्यवाद।